हाय फ्रेंड्स, ओनली फेवरेट चैनल में आपका स्वागत है। प्रकृति हमारा जीवन है। प्रकृति की सुंदरता चारों ओर बिखरी हुई है। प्रकृति की सुंदरता का हमारी दिल और दिमाग पर काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ता है। प्रकृति के बिना जीवन अधूरा है। ओके फ्रेंड्स, वीडियो का आनंद लीजिए। थैंक यू सो मच।